सो गाइस आज हम फिर मार्केट से ये 2 पैरेट्स लेके आए हैं। अब इसमें भी बहुत लोग कमेंट करने वाले हैं कि आप फिर बर्ड्स को कैद कर दिए हो और ये है, वो है। तो लाइक इनको हम नहीं रखेंगे अपने पास। वो वाली बर्ड्स मैं अपने पास रखूँगा, आप लोग चाहे जो भी कमेंट कर लो। क्योंकि वो बर्ड्स पालने के लिए होती हैं और हम उनको छोड़ देंगे तो उसको बड़े बर्ड्स जो भी हैं, उनको मार देंगे। क्योंकि उनकी फ्लाई रेंज बहुत कम होती है, तो वो कहीं न कहीं जाके बैठ जाएँगे और उनको कोई ना कोई मार देगा। बट इन बर्ड्स को भी मैं आज़ाद करने का सोच रहा था, बट इस बर्ड्स में भी थोड़ी-सी प्रॉब्लम है, तो मैं इनको रिटर्न कर दूँगा। आप भी मुझे कमेंट में बताइएगा कि इसको रिटर्न करना चाहिए कि इसको आज़ाद करना चाहिए। लाइक कि एक के पर में प्रॉब्लम, रुकिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए इसके पर में कुछ प्रॉब्लम है। लाइक इसको छोड़ूँगा तो ये उड़ तो पाएगा नहीं। सो आप मुझे कमेंट में बताइए, इसको छोड़ दिया जाए, मतलब ऐसे आज़ाद किया जाए, या रिटर्न कर दें, ज़्यादा बेस्ट रहेगा? जैसा हो मुझे कमेंट बताइए। तो जाइए और जल्दी से मुझे कमेंट में बताइए मुझे क्या करना चाहिए इनके साथ? जल्दी बताइए।